नमस्कार दोस्तों, बारिश के मौसम में आप सोच रहे हैं कि किचन गार्डन में कौन सी सब्ज़ी लगाई जाए, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं ऐसी ही कुछ सब्जियों के बारे में बताने वाली हूँ। सबसे पहले बात करते हैं मिर्च की। बारिश का मौसम मिर्च के लिए बहुत ही काफ़ी अच्छा माना जाता है। बस ध्यान ये रखना है कि इनकी जड़ों में ज़्यादा पानी जमा नहीं होना चाहिए। थोड़ी सी जैविक खाद और समय समय पर देखभाल करने से ये पौधे मजबूत बनते हैं और बाद में आपको भरपूर मिर्च देते हैं। अब आइए चलते हैं पालक की ओर। अगर आपको पालक जल्दी तैयार होने वाली सब्जी चाहिए तो पालक सबसे बढ़िया विकल्प है। इसके बीज कुछ ही दिनों में अंकुरित हो जाते हैं और लगभग 1 महीने के अंदर इसकी पहली कटाई शुरू हो सकती है। इसके बाद है हमारा धनिया। धनिया अभी कुछ दिन पहले ही 7 दिन पहले ही मैंने अभी लगाया था, जिसकी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर करी है। तो देखिए यह भी अंकुरित हो गए हैं और छोटे छोटे पौधों के रूप में हमें दिखाई दे रहे हैं। तो बारिश के मौसम में थोड़ी नमी मिलने पर ये बहुत जल्दी उगता है और कम समय में तैयार हो जाता है। अब आगे बात करते हैं हम करेले की बेल, जो कि करेले भी बहुत जल्दी तैयार होने वाली सब्जी है। मानसून की शानदार फसल है ये। इसकी बेल तेज़ी से बढ़ती और नियमित देखभाल के साथ लगातार फल देती रहती है। घर का ताज़ा करेला स्वादिष्ट होने के साथ साथ स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभदायक माना जाता है। नेक्स्ट हमारी जो सब्जी है वो है लौकी। लौकी की बेल बारिश में बहुत तेज़ी से फैलती है। यदि इसे सहारा मिल जाए तो इस समय समय पर गोबर की खाद या कंपोस्ट दी जाए तो कुछ ही दिन में बेल पर फूल आने लगते हैं और फिर छोटी छोटी लौकियाँ दिखाई देने लगती है। इसके बाद ये देखिए, ये मैंने एक पहले पालक लगाया था, फिर दूसरी बार मैंने फिर पालक लगा दिया है। ये हमारा पहले वाला पालक है जिसकी हार्वेस्टिंग हम अभी तक ले रहे हैं। बारिश के अंदर हम बैंगन के पौधे भी लगा सकते हैं। बारिश के मौसम में बैंगन की अच्छी पैदावार होती है अगर समय समय पर इसकी निराई गुड़ाई की जाए और पौधों को जैविक खाद मिलती रहे तो ये जल्दी मजबूत हो जाते हैं और बाद में भी अच्छे आकार करके बैंगन देते हैं। अब आते हैं हम भिंडी। भिंडी भी बरसात के मौसम में उगने वाली पसंदीदा सब्जियों में से एक है। इसकी पैदावार तेज होती है और सही देखभाल मिलने पर पौधे लगातार नई नई भिंडियाँ देते रहते हैं। नियमित जुड़ाई करने से उत्पादन और भी बढ़ जाता है। तो इसके अलावा भी मैंने जो बरसात के मौसम में लगाने वाली सब्जियों में मैंने टमाटर भी लगा रखे हैं, लेकिन दोस्तों अभी वो निकले नहीं हैं। मैंने 4 या 5 दिन पहले ही टमाटर के बीज लगाए थे, ग्वारफली के बीज भी डाले हैं। तो जैसे ही वो निकलेंगे मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। तो इस तरह से हम बरसात के मौसम में मिर्ची, भिंडी, टमाटर, लौकी, करेले, पालक, धनिया, बैंगन, ये कुछ सब्जियां हैं जो बारिश के मौसम में लगा सकते हैं। दोस्तों इन सभी सब्जियों की एक ख़ास बात यह है कि इन्हें आप अपने छोटे से किचन गार्डन में आसानी से उगा सकते हैं।